नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से नए वीडियो में। आपका दोस्त मनीष शर्मा, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मनीष भर। दोस्तों आज मैं जो सिरप बताने वाला हूं आपको, बहुत ही अच्छी सिरप है। अगर आपको खांसी भी हो रखी है और उसके साथ साथ आपको कोल्ड हो रखा है तो दोस्तों ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाली है। इस सिरप का जो नाम है इब्रोहेस्ट प्लस सिरप है। ये बहुत ही अच्छी सिरप है दोस्तों। इसको जो है जर्मन की फार्मा कंपनी बनाती है। यह आपके लंग्स के अंदर जितना भी कफ जमा होता है उसको पतला करती है और बाहर निकालती है दोस्तों। यह खांसी के साथ साथ जो आपके कोल्ड को भी बहुत जल्दी सही करेगी। इसका उपयोग जो है आप बच्चों को भी करा सकते हैं दोस्तों। बहुत ही अच्छी सिरप है, आप बड़े लोग या बच्चे लोग इसका उपयोग कर सकते हैं दोस्तों। यह जो है किसी भी मेडिकल शॉप पर आसानी से मिल जाती है। इसकी डोज की बात करें, अगर आपके घर में छोटा बच्चा है तो आप इसको 3 ml से लेकर 5 ml दे सकते हैं और अडल्ट होते हैं वो 10 ml ले सकते हैं।